गोलू, एक बड़ा भूरा भालू एक पेड़ से खुजली कर रहा है। पिकू, छोटा पांडा, पास में बैठकर अपना बांस का चश्मा साफ कर रहा है। गोलू, उबासी लेते हुए, अरे पिको, आज पेट में कुछ गुड़ गुड़ हो रही है। काश आज कहीं से मीठा शहद मिल जाता। पिकू, चश्मा पहनते हुए, गोलू भाई, सिर्फ शहद के बारे में मत सोचो। देखो आज मौसम कितना सुहावना है। कुछ नया करते हैं, कुछ एडवेंचर। गोलू, एडवेंचर? वो क्या होता है? क्या उसे खा सकते हैं? पिकू, हंसते हुए, नहीं बुद्धू, एडवेंचर मतलब नई जगहों की खोज। देखो, उस पुराने बरगद के पेड़ के नीचे कुछ चमक रहा है। दोनों दौड़कर पेड़ के पास जाते हैं। वहाँ एक पुरानी चमकती हुई डिब्बी मिलती है। गोलू, डरते हुए, पिको, इसमें से रोशनी निकल रही है, कहीं इसमें कोई भूत तो नहीं? पिकू, डरो मत गोलू। डिब्बी खोलता है, अरे ये तो एक पुराना नक्शा है। इस पर लिखा है चमकती घाटी का रास्ता, जहाँ दुनिया का सबसे शुद्ध और मीठा शहद मिलता है। गोलू, आंखें चमकते हुए, शहद? असली शहद? पिको, फिर देर किस बात की? अपना झोला उठाओ, हम एडवेंचर पर जा रहे हैं। गोलू, हैरानी से, अरे बाप रे। पिको, ये नदी है या किसी ने इसमें बहुत सारा साबुन घोल दिया है? देखो कितने बड़े गुब्बारे। पिकू, नक्शा देखते हुए, नहीं गोलू भाई, ये बुदबुदाती नदी है। ये पानी जादुई है। अगर हम इसमें गिरे तो हम भी गुब्बारे की तरह हवा में उड़ने लगेंगे। गोलू, डर के मारे पीछे हटते हुए, उड़ने लगेंगे? पर मुझे तो उड़ना नहीं आता। मुझे तो बस चलना और खाना आता है। अब हम उस पार कैसे जाएंगे? वहाँ देखो, शहद वाले पेड़ तो उस तरफ हैं। पिकू, सोचते हुए, हम तैरकर नहीं जा सकते। हमें एक पुल, ब्रिज बनाना होगा। देखो वहाँ पुराने सूखे बांस के पेड़ हैं। अगर हम उन्हें जोड़ दें। गोलू, उत्साह में, रुको पिको, दिमाग मत लगाओ, बस ताकत देखो। गोलू एक भारी पत्थर उठाता है और उसे नदी में फेंकने की कोशिश करता है, पर उसका पैर फिसल जाता है और पत्थर की जगह वो खुद किनारे पर लटक जाता है। पिकू, घबराकर, गोलू भाई, हाथ पकड़ो मेरा, पत्थर फेंकने से पुल नहीं बनता भाई। पिकू अपने बांस के थैले से एक रस्सी निकालता है। वो फुर्ती से बांस के डंडों को बांधना शुरू करता है। पिकू, गोलू भाई, आप बस उन भारी बांसों को पकड़ कर रखो, मैं उन्हें रस्सी से बांधता हूँ। हमें मिलकर काम करना होगा। गोलू, पसीना पोंछते हुए, ठीक है छोटा डॉन, तुम जैसा कहो। बंदर, द ट्विस्ट, द मिस्चिवस मंकीज अपीयर। तभी पेड़ों से जोर जोर से हंसने की आवाज आती है। 3 बंदर, टीटू, मीटू और चीटू, नीचे लटकते हुए आते हैं। टीटू, मंकी, अरे देखो, एक भालू और एक पांडा खिलौनों से खेल रहे हैं। हा हा हा। मीटू, मंकी, ओए भालू राम, ये पुल क्या बना रहे हो? हमें देखो, हम तो उछल कर पार कर लेते हैं। गोलू, गुस्से में, ए बंदरों, तंग मत करो, हमें बहुत जरूरी काम है। हमें चमकती घाटी जाना है। टीटू, आंखें मटकाते हुए, चमकती घाटी मतलब वो नक्शा तुम्हारे पास है? अचानक टीटू झपट्टा मारता है और पिको के हाथ से नक्शा छीन लेता है। पिकू, नहीं, मेरा नक्शा वापस करो उसे। टीटू, पकड़ा पकड़ी खेलोगे? तो आ जाओ ऊपर। बंदर नक्शा लेकर पेड़ों की ऊंची टहनियों पर चढ़ जाते हैं। टीटू, मंकी, नक्शा हवा में लहराते हुए, अरे ओ भारी भरकम भालू, अगर ये नक्शा चाहिए तो ऊपर आओ, यहाँ की हवा बहुत ताजा है। गोलू, हांफते हुए, पसीना पोंछते हुए, पिको, मेरी सांस फूल रही है। ये बंदर है या स्प्रिंग? इतनी ऊंचाई पर मैं कैसे चढ़ूंगा? मेरा वजन तो देखो। पिकू, पेड़ की छाल का मुआयना करते हुए, गोलू भाई, ताकत से नहीं, तकनीक से काम लेना होगा। देखो, ये झूला बेल, स्विंग वाइन्स, कितनी मजबूत है। अगर आप नीचे से इसे खींचोगे तो मैं गुलेल, स्लिंग शॉट की तरह ऊपर जा सकता हूँ। गोलू, हैरानी से, क्या तुम हवा में उड़ोगे? पर अगर तुम गिर गए तो? पिकू, मुझ पर भरोसा रखो, बस जब मैं 3 बोलूं तो बेल को छोड़ देना। गोलू एक लंबी लचीली बेल को पकड़कर पीछे की तरफ खींचता है। पिकू उस पर बैठ जाता है। गोलू, 1, 2 और अढ़ाई। पिकू, अढ़ाई नहीं, 3 बोलो भाई। गोलू, 3, झटका देकर बेल छोड़ता है। पिकू हवा में एक रॉकेट की तरह उड़ता है। वो चिल्लाता हुआ सीधा टीटू बंदर के ऊपर जाकर गिरता है। दोनों एक घोंसले में उलझ जाते हैं। टीटू, सकपकाते हुए, अरे ये पांडा है या चिड़िया? छोड़ो मुझे। पिकू, नक्शा वापस करो। टीटू, ये सिर्फ कागज नहीं है, ये हमारे जंगल की खुशहाली का रास्ता है।
अचानक जिस टहनी पर टीटू खड़ा है वो कड़क की आवाज के साथ टूटने लगती है। टीटू डर के मारे कांपने लगता है। टीटू बचाओ, मैं गिर रहा हूँ, मेरी पूंछ फंस गई है। नीचे खड़ा गोलू अपनी डरपोक फितरत भूल जाता है। वो फुर्ती से पेड़ के नीचे खड़ा हो जाता है और अपनी बाहें फैला देता है। गोलू डरो मत टीटू, मैं यहाँ हूँ, कूद जाओ। टीटू और पिको दोनों नीचे गिरते हैं और सीधे गोलू के नर्म और मोटे पेट पर बाउंस करते हैं जैसे वो कोई सोफा हो। टीटू शर्मिंदा होते हुए, मुझे माफ कर दो गोलू भाई, मैंने तुम्हारा मजाक उड़ाया पर तुमने मेरी जान बचाई। ये लो तुम्हारा नक्शा। पिको मुस्कुराते हुए, कोई बात नहीं टीटू, क्या तुम हमें चमकती घाटी का छोटा रास्ता दिखा सकते हो? टीटू बिल्कुल, मेरे पीछे आओ दोस्तों। गोलू आंखें फटी की फटी रह जाती हैं। पिको देखो, इतना सारा शहद, ये तो सोने की तरह चमक रहा है, मेरी मेहनत सफल हो गई। गोलू पागलों की तरह उस फूल की तरफ दौड़ता है और अपनी जीभ बाहर निकालता है। पिको चिल्लाते हुए, रुको गोलू भाई, वहां देखो। पिको एक छोटी मधुमक्खी की तरफ इशारा करता है जो रो रही है। हजारों मधुमक्खियां उस फूल के चारों ओर उदास बैठी हैं। पिको, गोलू भाई, अगर आपने ये सुवर्ण रस गोल्डन नेक्टर पी लिया तो ये फूल सूख जाएगा, और अगर ये फूल सूख गया तो पूरे जंगल की मधुमक्खियां भूखी मर जाएंगी, फिर कभी जंगल में फूल नहीं खिलेंगे। गोलू सहम कर रुक जाता है, पर पिको, मुझे बहुत भूख लगी है, मैंने इतनी दूर का सफर सिर्फ इसके लिए किया था। पिको प्यार से उसके हाथ पर हाथ रखता है, मुझे पता है, पर क्या आप अपनी एक बार की भूख के लिए पूरे जंगल की हरियाली छीन लोगे? असली हीरो वो होता है जो दूसरों की खुशी के लिए अपनी पसंद छोड़ दे। गोलू चुपचाप फूल को देखता है, फिर मधुमक्खियों को। वो अपनी आंखों के आंसू पोंछता है और मुस्कुराता है। गोलू मधुमक्खियों से, जाओ छोटी सहेलियों, मौज करो, ये तुम्हारा घर है, मेरा नाश्ता नहीं, मुझे तो घर जाकर माँ के हाथ की रोटियां ही अच्छी लगेंगी। अचानक पूरा जंगल चमकने लगता है, मधुमक्खियां खुशी से नाचने लगती हैं और गोलू के सिर पर फूलों की बारिश कर देती हैं। स्वर कोरस, गोलू और पिको डांसिंग टुगेदर। गोलू है भारी, पिको है छोटा, पर दोनों का याराना नहीं है खोटा। जंगल जंगल घूमेंगे हम, मुश्किलों को कर देंगे कम। वर्स 1 गोलू, पेट मेरा गोल मटोल, शहद का मैं दीवाना, पर दोस्तों के लिए सीखा मैंने भूखा रह जाना। हंसी खुशी का है ये सफर, डर की अब कोई नहीं है डगर। वर्स 2 पिको, दिमाग मेरा तेज चले, जैसे कोई रॉकेट, सब कुछ मिल जाएगा, मेरे जादुई पॉकेट। बंदर हो या नदी की लहर, जीतेंगे हम हर एक डगर। ग्रैंड फिनाले एवरीवन, मस्ती करेंगे, शोर मचाएंगे, हम दुनिया को प्यार सिखाएंगे। गोलू पिको की जोड़ी महान, सुंदर वन की ये है शान। दी एंड।